वेलकम टू अग्रवाल फैमिली व्लॉग्स। यहाँ पे बॉन फायर नाइट हो रही है, रुको मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये यहाँ पे एक भाई खड़ा है हमारा। हेलो, एस्थेटिक बन रहे हैं। ये हमारे लड़के लोग खड़े हैं यहाँ पे। सॉरी, इसमें 2-3 लड़कियां भी हैं, डोंट माइंड। इसके बारे में बात हुई, समझ गया तुरंत ही। तो कह रहे तो क्या हुआ, मेरे बारे में बात हुई तो। अरे धीरे सर, सर बहुत दुआ है। यहाँ हमारे धीरे सर काम करते हुए। मरना तेरे को डर नहीं लगता? प्रिंसिपल सर आ चुके हैं। सर से बोलो सर एक बार हेलो। इतनी खुशी मुझे आज तक। जलवा है हमारा। चल तो रहा था यार, इतनी आवाज नहीं आती इतना शोर में। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, बैठे ही बैठे। चल बैठ, बचाओ बे, बैठो। अबे खड़े व्लॉग बनेगा ना। अबे खड़े यार, बैठना क्या है? खड़े ठीक है, बैठ जाए। अरे भाई देखिए, बॉनफायर नाइट enjoying विद लड़के लोग विद लड़के लोग। अरे कौन लगा है गाने पे? फ्लैश चलाओ ना, लाओ मैं सिखाऊं। चलो तुम चालू करो। इशारा चला रहे हैं झारखंड को हमारे। एसपी सर हमारे पहाड़ी टोपी पहन के आए हैं। A few moments later. अच्छा चलो फिर यहाँ से। अरे रूल क्या है? मेरी इसमें एक्सपर्टीज नहीं है। एनर्जेटिक हमारा ग्रुप है। हाँ, एनर्जेटिक हमारा ग्रुप है। लेट्स गो। पाटक। प्रिंसिपल सर बोले ये बात। पाटक। पता नहीं ऐसे डेंजरस सिचुएशन में मैं ऑटोमेटिकली आगे कैसे आ जाता हूँ। अरे सर ताली बजाने वाले लिए। जगह बना
बताओ क्या बोल रहे हो सर? मैं सिर्फ स्कूल में डांस करता हूँ, घर पे आप तक नहीं होती। क्यों घर पे ऐसा क्या आपको गालियां पड़ जाती हैं? घर पे इसलिए नहीं करता, घर पे तुरंत बेइज्जती होती है। तुरंत बेइज्जती होती है। यहाँ पे तो इज्जत इज्जत है यार, पसीना देख रहे हो? नमस्कार, जय श्री राम। इज्जत होनी चाहिए, पॉइंट है। बड़े भाई आई एम लीडर। मतलब उधर ही बैठा जिंदगी जो दोस्त बनने लायक नहीं होती।
भाई ये टर्की। तो गाइस हम आ चुके थे बॉनफायर नाइट से 11 बजे आ चुके थे। इमारत सो भी गए। हमारे एक दोस्त का बर्थडे है अक्षांश का, वो 10वीं कक्षा पास करेगा नहीं करेगा मालूम नहीं, मैंने पढ़ाया तो शायद पास कर भी दे। और चलो गाइस चलते हैं अक्षांश भाई के कमरे में। अक्षांश भाई का बर्थडे, हैप्पी बर्थडे भाई। 12 बज चुके हैं। जा रखा है खुलाइए। हेलो हैप्पी बर्थडे। लो बेल्ट। हेलो अक्षांश सर इसको बर्थडे मॉम तो दे दीजिए। अपने रूम से भाग के यहाँ आया है। नहीं मैं यहीं हूँ, 3 लोगों में बर्थडे है उसका आज। 18 का हो गया सर। हैप्पी बर्थडे प्लीज। बर्थडे उसका लाइव चल रहा है इंस्टाग्राम पे, लोग देख रहे हैं। देखिए सुनिए, बेल्ट मारो, बर्थडे है इसका। मार इसको। हैप्पी बर्थडे भाई। भाई एक हैप्पी बर्थडे हो गया बस। 2000 years later. बज चुके हैं 12:58 और मैं चिप्स खा के बुरी हाल एक गद्दे की ऐसी तैसी कर दी थी। और एक बार मैं चिप्स निकालने जा रहा हूँ। कितनी खाएगा बे? कितनी खाएगा? चक नहीं खाया जा रहा है। चकना दारू नहीं है गाइस। दारू क्या, हमारा गेट बाहर से लॉक कर दिया, हम कुछ ला भी नहीं सकते। हम लोग इतने गंदे, हम लोग 12 बजे अक्षांश के कमरे में गए जो मौज मस्ती करने, हमारा गेट बंद कर दिया गया बाहर से। अब हम कहीं नहीं जा सकते भाई। यहाँ बहुत काले आ रहे हैं उसमें। आप कुछ पूछा मैंने कुछ। महाराज को एक सेकंड, कालू भाई को गोरा करे। देखो इनको कितना अभी खाए हैं, अभी चद्दर झड़काई है और फिर अब एक ही सेकंड नहीं हुआ चद्दर ये पेड़ा जा रहा है। अभी सही में गांड हुए यार, ये झड़का रहा है फिर अभी खाएगा। और गाइस हम लोगों ने किसी तरह गेट जो बाहर से बनता है उसे खोल दिया, क्योंकि मैं पानी वानी भरना है यार, खाली हो चुकी है बोतल, लीली बोतल। क्या करने जाना है? देखना खाना। यहाँ पे हम लोग खाना वाना जय श्री राम। हम लोग जा रहे हैं कमरे में, जगे हुए हैं कि नहीं जगे हुए हैं। जब हम लोग आदर्श भाई के पास आए, आदर्श भाई ने कंबल ओढ़ लिए। आदर्श भाई सर हमारे देखो क्या किया बगल में। अब मैं अकेले नहीं खाया भाई, सब खाए। अकेले तुम ही किए हो। मेन 90% तुम खाए हो। 90% तुम खाए हो। बज चुके हैं 1:30 और अभी हम लोग बात कर रहे थे, नॉर्मली फोन वोन चला रहे थे, अच्छी रीलें देख रहे थे, तो हमें याद आया अच्छी हम लोग प्यार से जय श्री राम हनुमान जी वाली रील देख रहे थे। क्या कुछ पूछा मैंने कुछ। जो भी देख रहे थे गाइस, तो अभी मुझे याद है खाना के, ये हम ऐसे ही देर में व्लॉग चलाए मेरे फोन में। सुबह देखा, मैं कहा मैं तो टिफिन पैक किया था, मैं तो मिठाई पैक किया था, अब याद आया भाई। और अब मैंने ये खोली है 1:30 बजे, रोटी और सब्जी। यार सब्जी कलर थोड़ा बदल गया है, पता नहीं क्यों, लेकिन ठीक लग रही खाने में, तो सोच रहे ट्राई करके देखिए अगर अच्छी लगेगी। देखो स्कूल वाले जो दिन में खिलाए थे उससे तो अच्छी होगी। आओ जल्दी गेट में। गाइस 1:30 बज चुके हैं। मत कर खाओ भगो। पनीर वाली सब्जी कहाँ रखी? ये रखी यहाँ पे, खाओ। खराब हो गई होगी। नहीं खराब नहीं हुई, हम लोग खा रहे थे अकेले। भाई नहीं रही थी भाई, उस पे बिस्तर गंदा हो रहा है। वहाँ खा लो ना, वहाँ खा लो। इधर देखो, इधर देखो। 2000 years later. तो हेलो गाइस, अभी हो रहा है 5:53 और हम लोग टॉलिए में, हम लोग जा रहे हैं नहाने। साथ में नहीं नहाएंगे,
अलग अलग, पहले मैं जा रहा हूँ फिर ये जाएगा। और इनको देखो पूरी रात खाए पिए सो लिए, अब ये देखो सो लिए, बोल रहा हूँ खाए पिए मौज करे। आदर्श बेटा, आदर्श, ये देखो कूड़ा फैलाए। अब चाचक नींद आ गई, छोड़ दिया चाचक, कोई बात नहीं। तो चलो यार मिलते हैं नहाने के बाद। बच्चों में 6:45 और हम लोग तैयार वैयार हो चुके हैं। ये मेरा पूरा गेटअप, ये है आदर्श भाई का पूरा गेटअप, एक सेकंड दिखाता हूँ। ये आदर्श भाई का गेटअप स्कूल के हाउस ड्रेस के ऊपर ही पहन लिया इन्होंने। और ये है हमारे देव भैया, सब वही कल वाला पहन ली। देव भैया कह रहे क्या मतलब है, मेहनत करके चेंज करने से क्या ही होगा। भाई को सुंदर दिखना है भाई। चलो मिलते कुछ करते टाइम। गुड मॉर्निंग गाइस। गुड मॉर्निंग, ये हमारे कमरे में है। आपने रात भर क्या किया? रात भर हम लोगों ने बहुत सारे काम किए हैं वो अभी बता नहीं जा सकते। हमारा चड्डा चोरी हो गया गाइस, मेन बात है। तो आप लोग किसी पैसे गलती से आ गया हो तो कौन सा चड्डा, कैसा रंग का चड्डा? ब्लैक कलर मैं खुद। A few moments later. तो गाइस अभी हम लोग आए हैं ब्रेकफास्ट करने, तो चलो ब्रेकफास्ट करते हैं। गाइस सबको मिलता जा रहा है गाइस, ये बस खाली हर्षित भाई, देव भाई, मुझे और ये अंशुमान को। अंशुमान इधर देख। अरे सर, ये हमारे सर हमें खाना नहीं दिलवा रहे हैं, बाकी सबको मिल चुका है एक लाइन से देखा जाए तो। हमें 4 लोगों को क्यों नहीं मिला? तो गाइस अभी हो रहे 10, 13 और फाइनली भाई अब आया है इतने वेट के बाद। एसपी सर को अभी तक नहीं मिला। एसपी सर गुस्से में हमारा भटूरा देखे सर, ऐसे मत देखे सर, नजर हो जाएगी सर। ये बातें बताई नहीं जाती, नजर लग जाती है। गाइस देख सकते हैं यहाँ पे क्रोकोडाइल है। नीचे देखो, ये रे क्रोकोडाइल दिखता है, 1 2 3 4 5। बंदर पकड़ लिया। नीचे ये बंदर कहाँ से आ गया? हेलो भाई बंदर भाई, हेलो भाई बंदर भाई, दिख ही नहीं रहे, इतना पोल का डॉट इसमें बिछा रखा है। यहाँ से जो लिया गया है अप्रूवल लिया गया ना, अप्रूवल ले चुका है। हमने नेपाल में घुसने जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कोई इलीगल काम करने जा रहे हैं, बॉर्डर पार करके सरहद के पार। हाँ भैया, तो गाइस हमारी बस को परमिट नहीं मिला, इसलिए हमें पैदल जाना पड़ेगा नेपाल में। हमारे वो गन पकड़े गए ना, गन हमारी पकड़ी गई, जो गन बता रहा था ये अलग टाइप। चल कालू, कालू मेरा आलू, कालू मेरा आलू। वाओ, तो गाइस पहुंच चुके नेपाल। जैसा कि आप लोग देख सकते हो, ये रहा नेपाली झंडा, बॉर्डर पे खड़े हैं हम लोग। तो चलो नेपाल चलते हैं जल्दी। तो गाइस हम पहुंच चुके हैं नेपाल के अंदर, हम एंट्री मार चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आहन भाई, अक्षांश भाई नेपाल में आ चुके हैं। हम लोग दूसरी कंट्री में आ चुके हैं। वीडियो का टाइटल रखना नेपाल में आते ही मोह मोह हो गया। हेलो आतिश भाई, बस ही नहीं आने दिए अंदर। हाँ बस ही नहीं आने दिए, हमारे बस को परमिट ही नहीं मिला। क्या मुंह में होगा हमारी वो गन। ये देखो गाइस, ये देखो ये देखो ये देखो, उनको नेपाल की लड़कियां सुंदर लोग ब्लॉगर। ये आइए एंट्री चेक पोस्ट। Hello guys, हेलो, we are in Nepal with my best friend Ahan. भाई अपने सिस्टम में वीजा चले friends. सिस्टम में वीजा चले। इसकी बोली चेंज हो चुकी है गाइस नेपाल आकर। मेरा तो गला वैसे ही बैठ चुका है, चेंज हो चुकी है भाई। मैं तो गला बैठ गया। आलू चिकन जो क्या पिछली बार जैसे तो रात तक एक दो Champions League, you understand what I say? That's the Champions League. Tenge. हम आ चुके हैं यहाँ पे। कोई तो ये क्या है, सुपर मॉल है ना ये, क्या है, बाट बाटनी सुपर स्टोर, पेपी पिज्जा। स्टोर में बेचने के क्या है? सुपर स्टोर में यहाँ फवारा लगा है जो कि चालू ही नहीं है गाइस। एक फोटो ले लीजिए को। देख सुन क्या करता है, सब शॉपिंग करो। चल कपड़े लेने चले, विशाल कपड़े नहीं लाया क्या हुआ? चल आइए बस कोई दिक्कत नहीं, आगे कोई बात नहीं आगे। अरे बैंक में लगता है, ठीक चलिए बस अब आ जाइए, बस हो गया, कोई दिक्कत ना। आ जाओ नेपाल में मुझे कुछ मिला यार।
यहाँ का प्राइस बहुत चीप होगा क्योंकि कल से हमारे ऊपर चलती है चीज है बहन चाची तो लौट आ चुके हैं शॉपिंग करने तो मैं नॉर्मल चेक में कुछ नहीं अच्छा स्टार्टिंग में पोलो कलेक्शन तो इसके बाद चलते हैं पोलो लेने और शिवेंद्र का हम दिख गया था ना शिवेंद्र का कुछ सामान हम लोग लेने गए थे गाइस फ्यूचर के लिए कुछ देखना हाँ फालतू बात ना है बाबू इधर से बाहर निकल कच्चा लेना है तुझे गाइस मैं खुद के लिए तो शॉपिंग कर ही नहीं रहा ये मुझे दौड़ा रहा है पागल तुम्हें क्या दिक्कत हो रही है भाई घूमने को आए हो नीचे सब क्या है जबर नीचे लेटे नीचे सब लोग है ना भाई फोन में पहले किसी को नहीं लेना है मुझे ही तो लेना है इसलिए क्या है जल्दी करो गाइस इसके कपड़े सेट करने के बाद ही मिलते हैं अच्छे लग रहा है बताओ नेपाली शॉपिंग है नेपाल के 10 रुपया और ये नोट और दिखा क्या लिया है 2 ठो यूनिकॉर्न और ये पता नहीं क्या लिया है गाइज ये लिया है टी शर्ट एक टी शर्ट लिया है भाई नेपाल की पहली शॉपिंग हो गई भाई सब मजे मैं अच्छा लग रहा है सच्ची अच्छा लग रहा है ना प्राउड फीलिंग आ रही है भाई खुद पे आके दूसरी कंट्री की शॉपिंग की है भाई तो गाइस अभी बज चुके हैं 2 और अभी निकले हैं भाई मॉल से भाई लिटरल बता रहा हूँ क्या भाई लास्ट मोमेंट पे मैंने कहा दीदी के लिए कुछ तो लेना है लास्ट मोमेंट पे कैश से लगा के भाई मैं सोचा था पापा से स्कैनर मंगा के पापा से पैसे दिलवा दूँगी वाईफाई लोगों के पास थे लेकिन फिर यार इन्होंने ये कर दिया बोले स्कैनर वाले चलते नहीं हमारे यहाँ तो चलते हैं लेकिन ओनली कैश चलते लेकिन इंडिया वाले नहीं चलते मैंने फिर किसी तरह 400 रुपये भाई से उधार लिए 100 रुपये मैम से उधार लिए 500 रुपये की उधारी वो घर जाके पूरी करूँगा मैं अभी मतलब इंडिया पहुँचते मैं कर दूँगा यार बगल में तो इंडिया है भैया यूपी का गाना लगाए भोजपुरी जहाँ जाएंगे भाई हिंदी सॉन्ग है भोजपुरी सॉन्ग लगेगा हमारे देश का पाडू तू बावेरा से दिल के कदर पाडू तू बावेरा भाई मैं लगा यार खुशी मिल रही है इंडिया में वापस एंट्री मार लिया वेलकम टू इंडिया टाइगर रिजर्व में आपका स्वागत है भाई एक सेकंड में देख ये इंडिया ये नेपाल एक सेकंड में कंट्री चेंज कर रहा हूँ भाई इंडिया नेपाल चलो हम मिलते थोड़ी देर तो वैसे बज चुके 16:52 5 बज चुके और हम लोग खाना खाने उतरे ये भैया शॉप में को खाना नहीं मिला तो भाई सब बढ़िया ही है अभी तो चलो अभी फिर से इन्होंने उसी होटल में रोक दिया है अतिथि नाम का जो होटल था चलो भाई उसी में खाना पीना खा के आते हैं जब आ चुका है खाना कल की तरह वही रोटी और वैसे सब कुछ है तो चलो खोलते हैं ये तो खोल गया चलो खोलते देखते क्या है खाना आ चुका है फिर से चावल मिक्स वेज और ये क्या है यार दाल ही है ना वही कल की तरह दाल गुलाब जामुन और रायता और सलाद और ये पनीर की सब्जी का कलर चेंज है बाकी मिर्ची रोटी आजकल से बेहतर कर दी गई जो कि बहुत अच्छी बात है लच्छा पराठा है बाकी अपने पास और एक नान है जो कि सॉरी जिसका साइज़ कल से छोटा कर दिया गया थोड़ा फिर कल सब लोगों ने फेंका था ना तो अच्छी बात है ना अब छोटा कर दिया थोड़ा तो चलो खाते हैं गाड़ियों में ट्रैफिक लगी है गाड़ियों में क्या बात है बहुत सही क्या बात है रेंज रोवर भाई ट्रैफिक लगी है गाड़ियों की मांग रहे क्या सर को भी दिखा दे ट्रैफिक लगी है भैया उधर देखो बुला रहे हैं सर आप दो ना यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको हमारे सर अकेले खुद का मनोरंजन करते हुए हमारे सर खुद ही अकेले गाना बजा के खुद ही गा रहे हैं हमें भी इन्वॉल्व कर लीजिए सर हमें भी कर लीजिए
सर बस हेलो कर रहे हैं। गाइस भाई बज चुके 9:20 और ये है ओझा जी, ये है आदर्श भाई, देव भाई और ये अनुज भाई। देखना बेटा, देख के आराम से। अरे रुक जा भाई, सॉरी यार, गुस्सा बहुत जल्दी जाते हैं हमारे भाई। एजेंट फ्लैश लगे तो नहीं जा रहे हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे रुके हैं पेट्रोल पंप पे। नहीं जा रहे हैं। पेट्रोल पंप पे मैम मम्मा पर गुस्सा हो गए, पता नहीं क्यों। तो चलो अब गाड़ी वाड़ी में बैठते हैं। तो हमें एक बस पीछे रह गई थी, इसलिए उस बस के लिए रुके हैं। चलो एक सेल्फी भी लेते हैं। आज Meanwhile, यहाँ पे बड़े लोग चल रहे हैं, देखो बड़े लोग चल रहे हैं, बड़े लोगों की कदम, बड़े लोगों की कदम देखो। ये जलवा है हमारा, सिस्टम है भाई, जलवा है हमारा। जी हाँ दोस्तों, गला पूरा बैठ चुका है। अभी मैंने पता है वहाँ पे मैंने मेडिकल स्टोर से दवाई ववाई ली, मेरे खांसी हो गई थी और मैं दवाई ववाई ली और इन भैया ने मेरी बहुत हेल्प की दवाई ववाई को खाने में। और बाकी हमारे प्रिंसिपल सर बहुत अच्छे हैं। आइए आपको मिलाते हैं हमारे प्रिंसिपल इंचार्ज। वो आ ही नहीं रहे अभी, इंचार्ज प्रिंसिपल से। इंचार्ज प्रिंसिपल सर यहाँ पे बिजी है फ़ोन पे बात करने में। और हमारे यहाँ पे दबंग सर उर्फ धीरेन्द्र सर, दबंग धीरेन्द्र में ज़्यादा अंतर नहीं है। सर यहाँ वेट कर रहे हैं बस का। मार रहे तुमको भाई। इग्नोर नहीं मार रहे हैं सर को, वो ऑकवर्ड लग रहा है थोड़ा। कुछ बोलेंगे? बस आ जाए सर, बस का वेट कर रहे हैं, कोई बात नहीं। अनफॉर्चुनेटली वो पीछे रह गए। हमारे ड्राइवर अंकल थोड़े हैवी हैं। हैवी ड्राइवर है वो तो है। तो गाइस अब यहाँ पे चाय वाय पीने रुके हैं लखनऊ में। तो चलो चाय वाय पीते हैं, फिर मिलते हैं। बाय बाय कर दो यार, बाय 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 बाय। हमारे भैया जी आ चुके हैं, हमने उनकी बैग पकड़ रखी है। हम पिछले 10 मिनट से नीचे खड़े, मम्बल जा वो आ गया भाई, हम देख रहे आया आ चुके हैं। और भैया जी गया एकदम गला, एकदम ही गला गया, बोला ही नहीं जा रहा। और ये देखो पीछे से कुत्ता, 11 सा भाई इनका।